हेलो फ्रेंड्स। आज के इस वीडियो में देखेंगे हार्ट साउंड यानी कि जो हृदय की ध्वनियाँ हैं वो कितने प्रकार की होती है और किस प्रकार से उत्पन्न होती है, इन सब के बारे में अध्ययन करेंगे। हालांकि कई बार कन्फ्यूज़न होता है कि जो हार्ट साउंड होता है लब डब, वो कब उत्पन्न होती है, आलिंद के संकुचन से या फिर निलय के संकुचन से। इन सब का आज हम क्लियर से अध्ययन करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं हार्ट साउंड यानी कि हृदय ध्वनि। अगर हम इसकी डेफिनेशन की बात करें कि हृदय के विभिन्न कपाटों के यानी कि जो जितने भी हृदय के वॉल्व पाए जाते हैं, उन वॉल्व के बंद होने से यानी कि जो हृदय के विभिन्न कपाट होते हैं उनके बंद होने से जो ध्वनि उत्पन्न होती है उसे अपन बोलते हैं हृदय ध्वनि। ठीक है, हमारे जो चैप्टर चल रहा है वो क्या है, हार्ट साउंड। यानी कि जो हार्ट साउंड है, जितने भी वॉल्व पाए जाते हैं हमारे हार्ट में, हमने वॉल्व पढ़ा था, एक तो ट्राइकैप्सिड और एक बाइकैप्सिड जो वॉल्व पाया जाता है। इसके अलावा एक वॉल्व और पाया जाता है जिसे अपन बोलते हैं सेमी लूनर वॉल्व, जो कि अर्धचंद्राकार कपाट होता है। उन सब की वजह से क्या होती है, हार्ट साउंड उत्पन्न होता है। ठीक है, यानी कि एक स्पंदन या फिर धड़कन दो मुख्य ध्वनियों से बनती है। यानी कि दो मुख्य ध्वनियाँ होंगी, एक तो लव और एक डब। इन दोनों ध्वनियों से एक धड़कन बनेगी, यानी कि एक धक धक जैसे इस प्रकार कुछ ध्वनि सुनाई देती है, वो कैसी होती है, लव और डब के बाद एक धड़कन या फिर एक हार्ट बीट या फिर हार्ट स्पंदन होता है। तो देखते हैं कि हृदय ध्वनियाँ कितने प्रकार की होती है। ठीक है, फर्स्ट की बात करें हम, प्रथम हृदय ध्वनि यानी कि फर्स्ट हार्ट साउंड। ये कब होता है, ये तब होता है जब निलय संकुचन को प्रदर्शित करती है। यानी कि ये होता है जब निलय में क्या हो रहा है, संकुचन हो रहा है। ठीक है, डीपोलर यानी कि डीपोलराइजेशन होता है किसमें, निलय में। हालांकि हमने ये चीज़ें पढ़ चुके हैं कि जो हार्ट में चार चीज़ें देखने को मिलती है। डीपोलराइजेशन, ठीक है, यानी कि आलिंद का संकुचन, फिर रिलैक्स, उसी प्रकार निलय का संकुचन, फिर निलय का रिलैक्स। इस प्रकार चार चीज़ें देखने को मिलती है। तो उसी प्रकार ये कब देखने को मिलेगी, जब निलय में क्या होगा, संकुचन होगा, यानी कि सिस्टोल, या फिर निलय क्या होगा हमारा एट्रियल, और एक वेंट्रिकल। जो निलय होता है वो कैसा होगा, सिस्टोल या फिर डीपोलराइजेशन को क्या करेगा, प्रदर्शित करेगा, यानी कि संकुचन को प्रदर्शित करता है फर्स्ट हार्ट बीट। ठीक, नेक्स्ट हम देखें वलन कपाट, यानी कि जो कपाट पाए जाते हैं, एक तो बाइकैप्सिड और दूसरा है ट्राइकैप्सिड वॉल्व के एक साथ बंद होने से जो ध्वनि उत्पन्न होती है वो कौन सी ध्वनि होती है, प्रथम ध्वनि कहलाती है। ठीक है, और ये ध्वनि क्या कहलाती है, लव, जिसे अपन क्या कहेंगे, यानी कि जो नीले होते हैं यानी कि जो वेंट्रिकल होते हैं उनके जो कपाट पाए जाते हैं, एक तो क्या है कि वेंट्रिकल को प्रदर्शित करती है, दूसरी बात है बाइकैप्सिड और ट्राइकैप्सिड के वॉल्व के बंद होने पर क्या होती है, ये ध्वनि उत्पन्न होती है जिसे अपन बोलते हैं लब की ध्वनि कहते हैं। नेक्स्ट हम देखिए, ये ध्वनि प्रथम ध्वनि कहलाती है और लंबे समय तक सुनाई देती है, जैसे कि लब, यानी कि ऐसे लंबे समय तक हमें थोड़ी देर के लिए सुनाई देती है। सेकंड ध्वनि की बात करें, यानी कि द्वितीय हृदय ध्वनि, यानी कि सेकंड हार्ट साउंड। ये भी क्या होती है, नीले को प्रदर्शित करती है, लेकिन नीले के शीतलन को, यानी कि नीले जब रिलैक्स होता है तब क्या करती है, सेकंड ध्वनि प्रदर्शित करती है। यानी कि या तो शीतलन, या जैसे ही नीले शीतलन आरंभ होता है उस समय ये ध्वनि उत्पन्न होती है। इसमें क्या होता है कि अर्धचंद्राकार कपाटों के बंद होने से उत्पन्न होती है। यानी कि जो सेकंड ध्वनि होती है, जो हमने पढ़ा था कि सेमी लूनर जो वॉल्व पाए जाते हैं उनके बंद होने से, जो कैसे होते हैं, अर्धचंद्राकार वॉल्व होते हैं, जिनके बंद होने से क्या होती है, ये ध्वनि सुनाई देती है, जिसे अपन बोलते हैं डब, यानी कि लब डब।
अगर हम इन ध्वनियों को सुन सकते हैं तो स्टेथोस्कोप के माध्यम से सुन सकते हैं, जिनकी ध्वनि इस प्रकार से आएगी, लप डप इस प्रकार से आती है। अभी फ़िलहाल इसका एनसीईआरटी में डफ नाम रखा गया, DUPH। ठीक, ये ध्वनि डब के रूप में सुनाई देती है। ठीक है, ये किन की वजह से होती है? डब वाली ध्वनि जो सेमी लूनर वॉल्व पाए जाते हैं या फिर अर्धचंद्राकार कपाट पाए जाते हैं, उनके बंद होने से ध्वनि हमें सुनाई देती है। दोनों ध्वनियों को हम स्टेथोस्कोप से आसानी से सुन सकते हैं। हृदय ध्वनि का ग्राफिक अध्ययन क्या कहलाता है? फोनोकार्डियोग्राफ कहलाता है। जो हृदय ध्वनि होती है उनका जो ग्राफिक अध्ययन होता है वो क्या कहलाता है? फोनोकार्डियोग्राफ कहलाता है। नेक्स्ट हम ये भी देखें कि जो तृतीय या चतुर्थ ध्वनि होती है, थर्ड या फोर्थ थर्ड साउंड, इन दोनों ध्वनियों को सुना नहीं जा सकता, क्योंकि हमने पढ़ ही लिया था इस चीज़ को कि एक तो डिपोलराइजेशन, रीपोलराइजेशन और एक होता है, देखो, एक तो एट्रियल डिपोलराइजेशन और फिर एट्रियल रीपोलराइजेशन और फिर वेंट्रिकल डीपोलराइजेशन और वेंट्रिकल रीपोलराइजेशन। यानी कि तीसरी और चौथी जो ध्वनि होती है, इन दोनों ध्वनियों को नहीं सुना जा सकता है। ये ध्वनियाँ क्रमशः नीले भराव, यानी कि जैसे ही आलिंद से ब्लड आएगा, एट्रियल से ब्लड किस में आएगा? नीले में आएगा, और उसी समय आलिंद का क्या होगा? संकुचन के दौरान संयुक्त रूप से सुनाई देती है। यानी कि आलिंद से ब्लड आ रहा है और संकुचन किस में हो रहा है? देखो, आलिंद से ब्लड किस में आ रहा है? नीले में हो रहा है। ठीक है, और आलिंद में क्या हो रहा है? सिस्टोल या फिर डीपोलराइजेशन हो रहा है, जिस वक्त ये संयुक्त रूप से सुनाई दी जा सकती है। नीले भराव के दौरान जैसे नीले में ब्लड आएगा तो तृतीय ध्वनि सुनाई देती पड़ती है, और फिर आलिंदी संकुचन के दौरान चतुर्थ ध्वनि सुनाई देती है। ठीक, नेक्स्ट हम एक चीज़ देख लेते हैं। देखो, हृदय, खराब हृदय वॉल्व, यानी कि जो वॉल्व होते हैं हमारे, जैसे मिट्रियल होता है और या फिर रिमोटॉइड हार्ट डिजीज जिसे अपन कहते हैं, इसमें क्या होता है कि स्व प्रतिरोग रक्षी रोग कहते हैं, जिसमें स्टेप्टोकोकस या फिर फेरेंगाइटिस के संक्रमण के कारण खरखराहट की ध्वनि उत्पन्न होती है। अब इस चीज़ को जो हमने पढ़ा था लब डब और जो तृतीय चतुर्थ साउंड होता है, उसको हम डायग्राम से समझे। जैसे कि ये हर्ट है, ये हमारा आलिंद है, ये एट्रियल है, ये वेंट्रिकल, ये ट्राइकैप्सिड, ये बाइकैप्सिड। वोल पाए जाते हैं, और यहीं पर जो जिसमें ब्लड जाता है, कौन सा? ब्लैक से हमने दिखाया, डीऑक्सीजनेट ब्लड आएगा इसमें, और किस में जाएगा? ये धमनिका के माध्यम से किस में जाएगा? लंग्स में जाएगा। तो ये जो वॉल्व पाए जाते हैं इसे अपन बोलते हैं सेमी लूनर वॉल्व। ये कैसे होते हैं? अर्धचंद्राकार होते हैं। अब जैसे ही आलिंद में ब्लड आ जाता है तो ब्लड होता है और इन ट्राइकैप्सिड के माध्यम से किस में जाता है? नीले में आता है। नीले में आता है। अब जैसे ही नीले में जब प्रेशर होता है तो ब्लड इसमें ना जा पाए, इसलिए ये दोनों प्रोसेस एक साथ होती है। यह शुद्ध ब्लड आ रहा है, इसमें शुद्ध ब्लड आ रहा है, किसमें? आलिंद में। आलिंद से किसमें है? नीले में है। ठीक है, ये ब्लड आया दोनों में। अब जैसे ही ब्लड दोनों में अधिक हो जाता है तो प्रेशर के माध्यम से ब्लड इसमें ना जा पाए, इसलिए ये वॉल्व क्या हो जाते हैं? बंद हो जाते हैं। ठीक है, ये दोनों वॉल्व बंद हो जाते हैं। ब्लड इनमें इसमें शुद्ध रक्त आ गया और इसमें डी
डीऑक्सीजनेट ब्लड, और इसमें ऑक्सीजनेट ब्लड रहता है। ठीक, अब ये ब्लड को कहाँ जाना है? धमनी के माध्यम से, महाधमनी के माध्यम से शरीर के विभिन्न भागों में जाना है, और यहाँ से ये ब्लड अशुद्ध रक्त कहाँ जाएगा? लंग्स में जाएगा। तो यहीं पर क्या होते हैं? कपाट पाए जाते हैं, सेमिनोलर वॉल्व पाए जाते हैं। अब ये ब्लड इसमें न जा पाए, इसलिए ये कपाट बंद हो जाते हैं, दोनों कपाट बंद हो जाते हैं, जिसे अपन कहेंगे, जिनके बंद होने से एक ध्वनि उत्पन्न होती है, जिसे अपन कहते हैं लब की ध्वनि। ठीक, अब प्रेशर पड़ा तो अब ब्लड कहाँ जाएगा? ये वाला जो ब्लड जाएगा कहाँ? ये ब्लड जाएगा डीऑक्सीजनेट ब्लड किस में जाएगा? लंग्स में, ऑक्सीजन के लिए। तो ये कपाट खुल जाते हैं। जैसे ये ब्लड जाता है तो ये ब्लड वापस ना जाए, और यहाँ से ब्लड जाता है कहाँ पर? शरीर में। तो शरीर से वापस ना आ जाए, इसलिए कपाट भी क्या हो जाते हैं? ओपन होके वापस क्लोज हो जाते हैं। तो इनके क्लोज होने से एक ध्वनि सुनाई देती है, जिसे अपन बोलते हैं डब की ध्वनि कहते हैं। इसलिए ध्वनि हमें सुनाई देती है। भाई, आलिन से जैसे ब्लड आया, नीले में ब्लड आने के बाद नीले से नीले में क्या होगा? सिस्टोल होगा, संकुचन होगा। संकुचन से ब्लड किस में न जा पाए? किस में? आलिंद में, और इनके वॉल्व बंद हो जाते हैं, जिससे एक ध्वनि होती है। दोनों में एक साथ वॉल्व बंद होने से एक ध्वनि उत्पन्न होती है, जिसे अपन बोलते हैं लब की ध्वनि कहते हैं। लब की जो ध्वनि उत्पन्न होती है, उसके बाद जब ध्वनि उत्पन्न होती है तो ये ब्लड कहाँ जाता है? अपने या लंग्स में पहुँच जाता है या शरीर में पहुँच जाता है। ठीक है, ये धमनी के माध्यम से, ठीक है, धमनी के माध्यम से कहाँ पहुँचता है? लंग्स में पहुँच जाता है। लंग्स में ये पहुँचने के बाद जब ये ब्लड जैसे ही ये प्रेशर पड़ता है तो ये कपाट, यानी कि जो सेमिलर जो वॉल्व पाए जाते हैं वो ओपन हो जाते हैं, और यहाँ का जो प्रेशर पड़ता है तो ये भी, इसके भी वॉल्व क्या हो जाते हैं? ओपन हो जाते हैं। ये वॉल्व जैसे ही ओपन होते हैं तो ब्लड कहाँ जा रहा है? लंग्स में, और ये ब्लड कहाँ जा रहा है? बॉडी में। अब ये बॉडी से वापस ना आ पाए, ये बॉडी से ब्लड वापस ना आ जाए, इसी वजह से ये कपाट क्या हो जाते हैं? बंद हो जाते हैं, जिसकी वजह से हमें एक ध्वनि सुनाई देती है, जिसे अपन बोलते हैं डब की ध्वनि कहते हैं। इस प्रकार से दोनों स्पंदन, एक जो हृदय स्पंदन होता है, उन दोनों ध्वनियों के कंबाइंड से, यानी दोनों ध्वनियों के साथ से होता है, जिसे अपन एक हृदय धड़कन बोलते हैं। ठीक, इस प्रकार से हमें ध्वनियाँ सुनाई पड़ती है, लब और डब। एक तीसरी और चौथी जो ध्वनि होती है वो क्या होती है? ओवरलैप हो जाती है, जिसकी वजह से हम उनको क्लियर सुन नहीं पाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट वीडियो, अगले वीडियो में कुछ नया टॉपिक देखेंगे। धन्यवाद।